ये आपका नॉर्मल वाली है 300 रुपए की है। ये ऑप्टिकल्स में डबल प्रोडक्शन होती है एक और एक ये रही। वेलकम बैक टू माय चैनल। आप देख रहे हैं आपका नए ब्लॉग्स। एक भाई को और देखो अजय भाई हमारे बहुत दिनों से देख ही रहे हो। बहुत दिन से लगातार अजय भाई हमारे ब्लॉग में बनते जा रहे हो और आगे भी ऐसे बनते रहेंगे। ठीक है, तो बहुत बड़ा प्लान कर रहे हैं हम आने वाले कुछ समय में इन फ्यूचर हम बहुत बड़ा प्लान करने वाले हैं और वो होगा भी, सक्सेस होगा। आपकी कृपा है, आपकी कृपा। ऐसी ब्लॉग देखते रहिए भाई के। बस यार जल्दी से धड़ाधड़ करवा दो भाई, सब्सक्राइबर बढ़वाते रहो भाई, फिर देखते रहो ना ब्लॉग में अलग ही केड़े मजे देंगे भाई, जो जिसे कहते हैं तगड़े वाले भाई। और हमने सुनी यार क्या कहते हैं पेट्रोल सस्ते हो गए यार, सुनने में आ रही है कि दिवाली के टाइम पे 12 या 15 रुपए सस्ता हो रखा है पेट्रोल। अगर वो सस्ता हो रखा है तो यार हम बाइक में पेट्रोल भरेंगे वो भी फुल, और देखेंगे कि भाई कितना मतलब हमारी टंकी है, कितने लीटर की, और एवरेज चेक कर लेंगे भाई, एवरेज चेक कर लेंगे। ठीक है, हाँ। क्योंकि मैंने कभी की नहीं है पेट्रोल, तो मैं ऐसे भरवाता था। ठीक है, तो आपको दिखाएंगे पेट्रोल पंप जा रहे हैं पहले, उसके बाद हम जा रहे हैं नेहरू प्लेस। ठीक है, और भाई आज गाड़ी की भी टंकी फुल करवानी बता दो। अरे भाई गाड़ी की टंकी फुल करवाएंगे, टेंशन मत लो। तो आज हम शोरूम भी जा रहे हैं फाइनली। ठीक है, और रेडी वगैरह सब अजय भाई हम सब हो गए। ठीक है, तो अब चलते हैं, रास्ते में मिलते हैं आपको पेट्रोल। पहले देखते हैं भाई कितना सस्ता हो रखा है, तो बने रहिए व्लॉग में। चलते फिर पेट्रोल करवा रहे हैं टंकी। कितना चल रहा है पेट्रोल? 104 पेट्रोल चल रहा है दिल्ली में। 0 और आप देख सकते हो 0। हाँ, तो हमारा भी ले रहे हैं भाई। वाले शॉट बना लो, जो होता है वो वाला। क्या चीज़? अरे जो पेट्रोल पे ऐसे करते दिल्ली होता है डालने के शॉर्ट में। पता नहीं यार, मैंने देखा नहीं कभी यार। फुल टंकी करके महंगे हो रहे थे, ऐसे ऐसे करते। अच्छा, तो अभी 900 का डल चुका है, अब 1000 होने वाला है भाई। पहले 1000 रुपये में टंकी फुल हो जाती थी भाई। तो 1160 रुपये का पेट्रोल डला है। फ्रेंड्स, हम आए नेहरू प्लेस और हमें ये टेम्पर्ड है ना, टेम्पर्ड है क्या भाई? ये लेमिनेशन करवाने आए हैं, और ये 2 वैरायटी है। ये आपका नॉर्मल वाली है 300 रुपए की है। ये ऑप्टिकल्स में डबल प्रोडक्शन होती है एक और एक ये रही, एक और है। दिखाइए। तो इसमें आपके हिसाब से सबसे बेस्ट कौन सी भैया? 500 की है। ये इसमें स्क्रैच नहीं आते मेरे हिसाब से, तो ये करवाएंगे। ठीक है। और इनके प्राइस क्या क्या है अलग अलग? 500 के, 300 के, ये 600। ठीक। अच्छा, ये मैट वाले किस पर करोगे? ये यहाँ पे होगा और यहाँ पे होगा। यहाँ पे होगा। और स्क्रीन पे? स्क्रीन पे तो स्क्रीन प्रोटेक्टर आएगा आपको। टेम्पर्ड है। अच्छा, टोटल कितना खर्चा बैठेगा? 500 का स्क्रीन प्रोटेक्टर, एक 300 का भी। अच्छा, एक चीज़ और आपके पास मिल जाएगी, कीबोर्ड का कवर। हाँ, कीबोर्ड का कवर की गार्ड होता है 100 रुपये का। है आपके पास? कीजिए। इनमें से कंपनी वाली कीजिए। स्क्रैच ये क्या चीज़ है भैया? ये लेमिनेशन, अच्छा, लेमिनेशन मैट वाली जो। ठीक है, ये वाली। ठीक। तो दोस्तों अब लेमिनेशन इसमें हो रही है लैपटॉप में ऊपर। ये भी भाई का लैपटॉप है, हमारा हो रहा पीछे। It's just fired. यूट्यूब भी बना रहे हो, नकली काम करवा रहे हो। अरे भाई यूट्यूब पैसे भी नहीं दे रहे। अरे ना भाई अभी बिगिनर्स है यार, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। और भैया की दुकान पे आए हैं स्क्रीन गार्ड लगवाने और टेम्पर लगवाने, और ये लेमिनेशन हो रही है ना भैया, तो ये करवा रहा हूँ मैं अभी लैपटॉप पे लेमिनेशन। और ये मैंने परसों नया लैपटॉप मंगाया था आसूस का, आप देख सकते हो। I've been counting 1 to 10. I'll be back when you be down. With my music. तो भाई हिमांशु भाई ठीक लग रहा है ना, ऊपर से मस्त लग रहा है एकदम भाई। तो अभी हम रिव्यू लेंगे हिमांशु से, पहले थोड़ा काम हो जाना चाहिए, वर्क पूरा हो जाए। तो क्या लगता है? और ये वायरस नहीं आते, वायरस ऐसे आते हैं कि सिस्टम की ऐसी तैसी काम करने तक तो बोल रहा हूँ ऐसे। I know you are done with me. It's you keep asking me. Flames
तो भैया अब यहाँ लाइटर से इसको थोड़ा गर्म कर रहे हैं कि अच्छे से चिपक जाए। और यहाँ पे भैया ने कर दिया, ये भी कर दिया। ये भैया की एक अलग कला। और ये यहाँ पे आप देख सकते हो, अब यहाँ पे स्किन गार्ड लगाएंगे और यहाँ पे ऊपर वाली लेमिनेशन होगी। जैसे ऊपर हो चुकी है आप देख सकते हो, यहाँ पे लेमिनेशन हो चुकी है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। पहले जैसे रफ, मतलब अब थोड़ा रफ टाइप का लग रहा है ना, फिसलने वाला नहीं है। पहले तो बहुत वो था, फिसलता था। अब भैया यहाँ पे भी लगा रहे हैं हमारे आगे पैनल पे। यहाँ पे वही वाला टेम्पर्ड लगेगा जो पीछे लगा। हाँ वही वाला लगेगा। और आप इसका फ्रंट लुक देख सकते हो। अभी तो नया है भाई, चमकेगा। 1-2 साल बाद देखना। और यहाँ पे भी हमारा टेम्पर लगना स्टार्ट हो गया और ये भैया ने चिपकाया और ये भैया ने चिपका दिया और ये मार रहे भैया शॉट। ये भैया की एक अलग कला है लगाने। ये देखो भाई, देख सकते हो आप। और काफ़ी अच्छा लगा है, पता नहीं चल रहा कि यहाँ पे भाई लेमिनेशन हुई है। तो ये है हमारा लैपटॉप का फ्रंट लुक और ये हमारा पैनल जिस पे कीबोर्ड और माउस है। अभी भैया यहाँ पे कटिंग कर रहे हैं। और ये भैया ने निकाल दी उसकी खाल, है भैया? खाल निकाल दिया आपने? हाँ वो तो राइजन 3 भाई, राइजन 3 है। हाँ। ये भैया 35 का। लेकिन आपने राइजन 3 गलत लिया, बहुत स्लो होता है राइजन 3। नहीं अभी तो ठीक चल रहा है भैया। 8/256 SSD है। 256 SSD है। और ये हमारा स्क्रीन गार्ड। तो भैया सही वाला स्क्रीन गार्ड है ना? एकदम सही वाला। जो आप बता रहे थे इसमें एक ये मतलब जो ये वाला है और एक इससे ऊपर वाली क्वालिटी थी, उसमें अंतर क्या है? लेयर का फर्क। लेयर का फर्क होता है। वो कितने का बताया था भाई आपने? 500 का भी। अच्छा 500 का, 800 का। तो भाई जिसका जो बजट हो वो लगाइए। ऐसा है नहीं कि भाई 500 का लगाओ, 800 का लगाओ ना भैया। तो भैया ये जो फ्रेम होता है ये एक ही होता है, मतलब सब लैपटॉप का क्या अलग अलग भी होता होगा? सबके साइज आते हैं अलग अलग। सबके साइज। तो भाई एकदम फिट बैठ गया, मस्त अब लग रहा है भाई, चमक रहा है वैसे। डबल लेवल है, निकाल दी ऊपर का जी? ऊपर का यूज कर लेंगे 4 महीने फिर निकाल। हाँ वो तो ऊपर का रहेगा। हाँ ठीक। अच्छा इसके एक ऊपर का भी होता है और एक नीचे का भी होता है ना? अच्छा ठीक है। तो ये भाई अच्छा हाँ कोई बात नहीं। तो भैया ने बताया इसके अंदर 2 लेयर होती है। अगर जैसे आपको कुछ महीने बाद ख़राब हो गया हो तो आप ये वाला रिमूव कर लो और इसके अंदर तो वैसे ही स्क्रीन गार्ड रहता है। तो ये भैया ने हमारा लैपटॉप कंप्लीट कर चुका है और आप देख सकते हो। एक बार भैया इधर दिखाना, एक बार मैं इनको रिव्यू दिखा देता हूँ। ये रहा, ये हमने यहाँ पे स्क्रीन गार्ड लगा चुका है, आप ये देख सकते हो। और यहाँ पे हमारा ये देखो, हमने यहाँ पे लेमिनेशन करवाई है, यहाँ से आपको पता चल रहा होगा। ये लेमिनेशन कराई है और ऊपर भी हमने लेमिनेशन कराई है। काफ़ी प्रीमियम लग रहा है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। और भैया एक वो भी आता है जो आपने अभी मैंने देखा था, इस पर मतलब कीबोर्ड पे वो की गार्ड होता है। की गार्ड, तो वो चिपकता नहीं, खाली रखने के लिए होता है बस। अच्छा ठीक है। हो गया आपका? हो गया। The bottom, don't go out of your state of mind. I've been counting 1 to 10. तो दोस्तों फिलहाल अजय भाई अभी और हम नेहरू प्लेस आए थे। हमने आपको जैसे कि दिखाया ब्लॉग में कि टेम्पर्ड वगैरह हमने सब लगवा लिया इसमें लैपटॉप में। जो अजय भाई ने लैपटॉप लिया था जो, ठीक है। तो वो अजय भाई ने लैपटॉप लिया है राइजन का। कौन सा लिया? राइजन 3।
Ryzen 3 लिया है और इसमें ग्राफिक्स वगैरह सब है। ग्राफिक्स भी है और 8 GB रैम है और 256 SSD है। ठीक तो है। वो नहीं है HSD नहीं है, SSD है। ठीक है, तो ये सब है लैपटॉप में। जब मैंने अभी न्यू परचेज करा था हाल ही में, दिवाली की सेल में करा था शायद। हाँ, दिवाली की सेल चल रही थी ना, उस टाइम पे करा था मैंने फ्लिपकार्ट से। तो लैपटॉप आ गया था मेरा परसों, तो मैंने बोला यार आज फ्री हूँ तो हिमांशु भाई के साथ चलता हूँ नेहरू प्लेस और थोड़ा कुछ टेम्पर्ड और स्क्रीन गार्ड लगा के आता हूँ। वो आपको दिखा दिया हुआ है, आप देखना। और दोस्तों क्या कहते हैं, ये सबसे बेस्ट प्लेस है लैपटॉप मार्केट के लिए। और जो भी चीज़ वगैरह चाहिए लैपटॉप के ले में मेन पर्पस जैसे इलेक्ट्रॉनिक्स वगैरह जो भी हो, तो सबसे बेस्ट प्लेस है नेहरू प्लेस भाई मार्केट के लिए। आप यहाँ आओ, ठीक है, दुकान में जाओ, उनसे रेट पूछो और रेट पूछने के बाद थोड़ी बार्गेनिंग करो। भाई वो रेट तो ज़्यादा बोलते ही बोलते हैं एक तो, ठीक है, थोड़ी बार्गेनिंग करो। ऐसा नहीं कि वो आपको भाई 300 बोले तो आप 300 में लगाओ, 250 बोलो, 200 बोलो। भाई तक मैंने बार्गेनिंग करी, मैंने भाई मेरे को 500 कह रहे थे और स्क्रीन गार्ड मेरे को 400-500 कह रहे थे। मैंने भाई इतने में तो होगा नहीं। तो फिर आपने आप जैसे आप बोलोगे ना कि मैं दूसरी दुकान पर जा रहा हूँ, तो वो आपको मतलब कम कर देंगे, बोल देंगे कि कोई बात नहीं आप इतने का लगवा देंगे। और बार्गेनिंग करो, ऐसा नहीं कि ये एक बार बताऊँ भाई, नेहरू प्लेस जितनी महंगी है ना उतनी सस्ती मार्केट भी है, ये देख लेना। तो भाई ये चीज़ तो जब भाई ने एकदम सही कही है, जो जितनी महंगी मार्केट हो उतनी सस्ती भी है। क्योंकि यार जैसे नेहरू प्लेस को ये माना जाता है बेस्ट चीपेस्ट प्लेस माना जाता है लैपटॉप का, मोबाइल का, और जो भी कंप्यूटर हो गया आपके, गेमिंग पीसी जो भी होता है, ओवरऑल सारा सबका मतलब चीपेस्ट माना जाता है एशिया का। कि ये मतलब एक ऐसा मार्केट है जहाँ मतलब बहुत प्रोडक्शन होता है और बहुत सेल परचेज होती है, मतलब लैपटॉप इन एक्सेसरीज में जो मोबाइल वाली होती है। तो फिलहाल हमने ये सब करवा लिया, अब हम चलते हैं। और बाकी क्या कहते हैं, आज जो है संडे, हम संडे के दिन आए और अभी फ़िलहाल देखो आप, जैसे कि आप देख रहे होंगे दुकान वगैरह शॉप वगैरह सब बंद है हमारी यहाँ की। तो कुछ दुकानें जो संडे को ओपन रहती है और संडे को कुछ ओपन रहती है और बाकी सारी ऑलमोस्ट क्लोज ही रहती है, ठीक है। और बाकी आप मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे ऑल 6 डेज आओगे तो आपको सारे डेज वर्किंग मिलेगी, ठीक है। वर्किंग तो आज भी मिलेगी बट कोई दुकानें ओपन रहेगी बस। और बाकी अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि दुकानें देखो कितनी क्लोज है मोस्टली। तो ये देखो बहुत कम मार्केट है जो आज की डेट में खुली पड़ी है। बहुत कम है, क्राउड आज बहुत कम है, दिखेगा भी नहीं क्राउड। एक तो देखो वो दोनों सामने वाले वो बंद है, ठीक है भाई यहाँ पे कितना क्राउड दिखता था भाई। चलने के लिए और क्या, चलने के लिए जगह नहीं होती थी। और आज की डेट में देखो कितनी वो है जगह। कोरोना के बाद बहुत इफेक्ट पड़ा है हाँ, मार्केटों पे, बहुत। कि जैसे दुकानें मतलब संडे को ना क्लोज रहने लगी है। हाँ। और कोरोना के बाद में तो पहले तो संडे को इतनी भीड़ रहती थी क्योंकि सबको फ्री संडे को रहते थे, सब शॉपिंग या मार्केटिंग करने आते थे, तो संडे को ही आते थे। और बाकी जो गेमिंग पीसी है वो देखो वहाँ पे लग रहा है, रिपब्लिक ऑफ गेमर्स गेमिंग। एक आपका ये बजाज कैपिटल है, उसके बगल कहाँ पर? में सामने जो। हाँ उस साइड होंगे, देखो उस साइड होंगे गेमिंग पीसी के। और बाकी ये नेहरू प्लेस की मार्केट कुछ इस तरह है। अब चलते हैं जब भाई कुछ, ओ भाई कुछ ले वहाँ से सस्ता मिलेगा यार, चलते हैं एक बार देखते हैं, है ना। ओके भाई पहले यहाँ से चलने में ऐसा लगता था ना कि सीढ़ियाँ हिल रही है, तो कह रहे हैं भाई बहुत डर लगता था इसमें चलने में। पर अब नहीं लगता जब भाई, अब सही हो गया, मजबूती बढ़ा दी है ना, अब मजबूती बढ़ा दी। तेरे पास है ना? हाँ भाई कितने, पर भाई ये देखो यार गंदा कर देते हैं यार ये ऐसी प्लेस को भी यार है। तुम जैसे ही हो भाई, जैसे गंदा करते हैं जो। हाँ भाई, हम जैसे फिलहाल अभी हम ये देख रहे हैं फोल्डर देख रहे हैं। और तो बाकी 150 का है, तो इससे कुछ कम 2 लेने हैं मुझे, 2 लेने। हाँ, और कैश देने में पेटीएम वेटीएम करवा हो जाएगा 250। 25 रुपये कम करोगे, 50 रुपये कम नहीं करोगे भैया? 100 का दो यार एक। लगा दो यार, 50 रुपये कम कर दो, बहुत बड़ा यूट्यूबर है भाई ये। अरे बहुत बड़े यूट्यूबर, कर दो यार कुछ तो करो। चलो कर दो ठीक है भाई, कर दो 2 दे। ले लिया भाई? तो भाई मैंने एक ये ले लिया, मुझे यार डॉक्यूमेंट रखने थे अपने, ठीक। तो काफ़ी डॉक्यूमेंट है, मार्कशीट है, तो ये रखने थे, तो इसलिए मैंने ये ले लिया। तो इसमें कितने? एक अपने लिए लिया है, ठीक है, पर्सनल मतलब हाँ, और एक भाई के लिए। ठीक है। 10 है इसमें, 10 लिए पहले, 10 में 20 पेपर आ गए। अच्छा 20 है, तो ये ले लिया। मतलब 20 पेपर आ जाएंगे, 10 फोल्ड 10 स्लिप है। तो एक ये लगेगा भाई, एक बार लगा के देना यार इसको, ठीक बता रहा हूँ। चलो चेक करवा लो भाई। चेक करवा लेते हैं, इसको भी चेक कर लेते हैं। तो वैसे ये ठीक होता है कैरी करने के लिए, कहीं भाई पेपर। हाँ सही बात है भाई। तो तभी तो भाई नेहरू प्लेस को बेस्ट प्लेस मार्केट बोली जाती है भाई, लैपटॉप इन सब की चीज़ों के लिए। यार बाबू यार खुले तो नहीं होंगे यार हम पे। अच्छा भाई आप पे हैं तो यार कुछ दे दो। पकड़ियो, 1 सेकंड रुक जाओ बाबू, ठीक है। बैठ जाओ।
अजय भाई को बहुत खाने का मन करता है ऐसी सब चीज़ है चटपटी। ये लो अजय भाई आपकी फेवरेट चीज़, ये को लगा दो भाई। एक मिनट रुको भैया, लगाना भी रुको, एक मिनट, थोड़ा हाथ में सामान है ना भाई। फिर ये अजय भाई टेस्ट करके बताएंगे कैसा हो रहा है। इन्होंने तो बिना चम्मच से टेस्ट कर दिया, बढ़िया हो रहा है। सही में चटपटा हो रहा है। तो भाई हमारे नेहरू प्लेस में लगाते शॉप। और कैसा भाई एक और टेस्ट करके बताओ। बढ़िया, एक मिर्च और टेस्ट करके बताओ भाई। मिर्च में नहीं खाता। तो यार आज अपने घर चले गया था और बाकी उसके बाद में अपने घर आने के बाद यहाँ पे सो गया था। अजय ने मुझे घर पे छोड़ दिया था और क्या कहते हैं फिर हम यार लैपटॉप वगैरह का सारा काम हो गया था। मैं यहाँ पर आके अपने घर आ गया और सो गया, बहुत तगड़ी नींद आ रही थी। और बाकी यार ये व्लॉग आपको कैसा लगा प्लीज़ लाइक शेयर एंड कमेंट करके ज़रूर बताना। और यार प्लीज़ चैनल को मेरे सब्सक्राइब कर देना और हाँ मतलब घंटे को बजाना मत भूलना। और मिलते हैं आपको ऐसे व्लॉग के साथ। और यार प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करवा दो यार दोस्तों, इतनी तो जान पहचान सबकी रहती है यार। जब अपने आस पड़ोस के जितने भी यार दोस्त हैं सबसे कह दो यार कर दो सब्सक्राइब वगैरह। तो मिलते हैं आपको ऐसे ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय।